नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप। दोस्तों आज हम बात करेंगे खर्राटे क्यों आते हैं, स्नोरिंग के कारण, लक्षण और बेहतरीन होम्योपैथिक दवा क्या है। दोस्तों जो मैं उपाय बताने जा रहा हूँ इससे आप खर्राटे को फर्राटे से भगाएंगे और खुद को भी और दूसरे भी सोएंगे चैन की नींद। दोस्तों इससे पहले डॉक्टर केशव कुमार यूट्यूब चैनल को अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो पहले सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मैं जो अगला वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना भी ना भूलें। चलिए दोस्तों तो हम बात करते हैं खर्राटे पर। दोस्तों आज हम आपको खर्राटे पर पूरी जानकारी दे रहे हैं। इस बारे में क्या कभी आपने सोचा है कि आखिर ये खर्राटे आते क्यों हैं और इनके पीछे का कारण क्या हो सकता है। जब सोते हुए व्यक्ति के नाक से अपेक्षाकृत तेज आवाज़ निकलती है तो इसे खर्राटे लेना, स्नोरिंग कहते हैं। दोस्तों ऐसे तमाम लोग हैं जिन्हें सोते समय ज़बरदस्त खर्राटे आते हैं। कई बार तो ये आवाज़ें इतनी तेज होती है कि आसपास के लोगों की नींद भी हराम हो जाती है। खर्राटे लेने वाले लोग न सिर्फ अपने पार्टनर को परेशान करते हैं बल्कि ट्रेन और बस के सफ़र में भी ये लोग दूसरे यात्रियों के लिए भी परेशानी का सबब बन जाते हैं। रूम में किसी एक के खर्राटे लेने से दूसरे पार्टनर को डिस्टरबेंस होती है और दूसरे की नींद का मजा किरकिरा कर देती है। इस सिचुएशन में आप इस सोच में पड़ जाते हैं कि खुद सोएं या जो खर्राटे मार रहा है उसे हिला दें। हालांकि ऐसे लोग कहीं किसी रिश्तेदारी में जाकर खर्राटे मारते हैं तब दूसरे व्यक्ति उन पर हमलावर भी हो सकते हैं। शुरुआत में खर्राटे लेना मामूली परेशानी लगती है, लेकिन जब यह बीमारी का रूप ले लेती है तो गंभीर समस्या बन सकती है। लिहाजा आपको इसके बारे में कुछ बातें जानना जरूरी बन जाती है। बहरहाल आज हम आपको खर्राटों पर पूरी जानकारी दे रहे हैं। दोस्तों हम आपको खर्राटे आने के न सिर्फ कारण बल्कि उपाय भी बताएंगे। दोस्तों खर्राटे के मुख्य कारण क्या है। दोस्तों खर्राटे आने की कई वजह हो सकती है। मोटापा, नीचे वाले जबड़े का छोटा होना, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया यानी सोते समय सांस लेने में बाधा, नाक, मुंह या गले का बिगड़ा स्ट्रक्चर, अनिंद्रा, किसी प्रकार की एलर्जी, रूटीन में असंतुलन, शराब और सिगरेट का ज़्यादा सेवन, सोने का गलत पोस्चर और गले या नाक संबंधी कोई बीमारी हो सकती है। दोस्तों टॉन्सिल, साइनस की समस्या हो, शराब ज़्यादा सेवन करना, एलर्जी, सर्दी, ये सभी कारण खर्राटे आने की वजह बनते हैं। सोते समय सांस में रुकावट आना खर्राटे की मुख्य वजह बताई जाती है। हालांकि इन समस्याओं को अगर आप हल्के में लेते हैं और समय पर सही से इसका इलाज नहीं कराते हैं तो आप स्लीप एपनिया नाम की बीमारी का शिकार हो सकते हैं। ये बीमारी सांस की नली में रुकावट की वजह से होती है जिससे खर्राटे आने शुरू हो जाते हैं। दोस्तों खर्राटे लेने वाले के साथ जो भी व्यक्ति सोता है उसके लिए नींद पूरी कर पाना कठिन हो जाता है। स्लीप एपनिया में सोते समय कई बार तो सांस लेने में इतनी परेशानी आती है कि व्यक्ति को बेचैनी और घुटन भी महसूस होती है। जब भी किसी कारण से सांस की नली सिकुड़ जाती है या कहें श्रिंक हो जाती है तब ऑक्सीजन लेने में तकलीफ होती है। सांस में समस्या आने से शरीर में ऑक्सीजन क्रिटिकल लेवल से भी नीचे हो जाता है जिसका असर दिमाग यानी ब्रेन पर भी पड़ता है। इस बीमारी से ग्रसित लोगों का न तो ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहता है और न ही शुगर। इसके अलावा इन्हें हार्ट अटैक, ब्रेन स्ट्रोक, एरिक्जिया जैसी बीमारियों का खतरा भी बढ़ जाता है। इस बीमारी की चपेट में आने वाले न तो खुद चैन की नींद सो पाते हैं और न ही दूसरों को सोने देते हैं। हालांकि
आप इन्हें आसानी से दूर कर सकते हैं। आप योग और प्राणायाम से भी इस बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, खर्राटे दूर करने के उपाय क्या है, अब इस पर हम चर्चा करते हैं। दोस्तों, सर्वप्रथम उज्जयी प्राणायाम। दोस्तों, इस प्राणायाम को करने के लिए आप एक आरामदायक आसन में बैठ जाएं और अपने शरीर को ढीला छोड़ दें। इसके बाद लंबी सांस लें। जब आप सांस लें तो कोशिश करें वो आपके गले से लगती हुई अंदर जाए। सांस लेते समय काफ़ी आवाज़ आनी चाहिए। दिन में यदि आप ऐसा 10 से 20 मिनट तक ऐसा करते हैं तो आपको खर्राटे की समस्या में सुधार आएगा। इस प्राणायाम के जरिए हमारे गले और चेहरे के मसल्स में मजबूती आती है और साथ ही हमारी नींद में सुधार आता है। ये प्राणायाम दिल को शांत और ठंडा रखता है। अस्थमा और दिल के मरीज के लिए भी फायदेमंद है उज्जयी प्राणायाम। दोस्तों, कैसे करना है आपको बता रहे हैं, किस तरह से करना है। दोस्तों, ऐसे करें, शांत और गंभीर मुद्रा में आप प्लाथी लगाकर बैठ जाएं या वज्रासन में भी बैठ सकते हैं। इसके बाद दोनों हाथ जो है, दोनों तलहटी है, उसको खुला अपने घुटनों पर ऊपर रख दें, जांघ के ऊपर, घुटना के ऊपर, और सांस लें घिसती हुई। कैसे सांस लेंगे? यानी अपने अंदर गिनती करें, 4 से 6 बार तक घिसती हुई सांस लेना है। फिर 4 बार गिनती करें तब तक रोकना है। फिर 6 बार में इसे धीरे धीरे फिर बाहर निकाल देना है। घिसते हुए लेना है और घिसते हुए ही बाहर निकालना है। दोस्तों, ये हो गया उज्जयी सांस। नेक्स्ट, करवट लेकर सोएं। कौन? जिनकी छोटी गर्दन है। दोस्तों, यदि आपकी गर्दन छोटी है और इसकी वजह से आपको सांस लेने में समस्या है तो आप करवट लेकर सोएं, क्योंकि सीधे सोएंगे तो आपको सांस लेने में दिक्कतें होंगी। आप चाहें तो सिर के नीचे एक तकिया भी रख सकते हैं। दोस्तों, नियमित एक्सरसाइज और सही खान पान से अपने वजन को संतुलित रखें। इससे गले के उन ऊतकों को घटाने में मदद मिलेगी जो खर्राटों का कारण बनते हैं। अपनी इम्यूनिटी को मजबूत बनाकर एलर्जी के हमलों से सुरक्षित रहें। बार बार होने वाली एलर्जी सांस लेने में समस्या बनती है। इसका इलाज भी जरूर करवाएं। दोस्तों, अपने बेडरूम को साफ सुथरा और कम से कम सामान रखें अपने बेडरूम में। दोस्तों, गरिष्ठ भोजन, मांसाहार और शराब सिगरेट से दूरी बनाएं। शरीर को हाइड्रेट रखें। खूब पानी पिएं। इससे गले और नाक में पर्याप्त मॉइस्चर बना रहेगा। अगर नाक की हड्डी का शेप किसी वजह से बिगड़ा है तो उसका इलाज करवाएं। दोस्तों, अब हम आपको बताएंगे बेहतरीन होम्योपैथिक दवा के बारे में। दोस्तों, यह दवा आप कंटिन्यू लेते हैं तो आपकी समस्या ठीक हो जाएगी। दोस्तों, सर्वप्रथम एंटीम टार्ट 30, चाइना ऑफिसनेलिस 30, कास्टिकम 30, ग्रेंडेलिया 30, यह 4 दवा को लेना है। बराबर मात्रा में एक खाली शीशी में आपको मिलाकर रख लेना है और सुबह और शाम लगातार 4-4 बूंद डायरेक्ट टंग पर, जीभ पर डायरेक्ट लेना है। इसे एक फार्मूला के तौर पर मिलाकर रख लेना है। अलग अलग भी आप ले सकते हैं, अलग अलग का भी अलग अलग लक्षण है।
लेकिन आप इसे एक साथ मिला कर लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। नेक्स्ट मेडिसिन है, एलेन कंपनी का है, एस्नोराइड ड्रॉप। यह एलेन होम्योपैथिक कंपनी का है। दोस्तों, इसको रात्रि में सोने से आधा घंटा पहले 15 बूंद 1/4 कप ताज़ा पानी में डालकर आपको पी लेना है। यह केवल रात्रि में ही लेना है, सोने से 15-20 मिनट आधा घंटा पहले। यह दोनों दवा अगर आप लगातार ले रहे हैं, जो मैं दवा पहले बताया हूँ 4, उसका एक दवा बना लेना है कि एक फार्मूला बना लेना है। दूसरी ये ड्रॉप हो गया जो एलेन कंपनी का है। यह अगर लगातार ले रहे हैं तो आप धीरे धीरे इससे मुक्ति पा लेंगे, यानी खराटे की जो समस्या है वो समाप्त हो जाएगी। दोस्तों, आज हम आपको बताएं खराटे के बारे में। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, फिर हम मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।